हेलो गाइज, कैसे हो आप सबको गुड मॉर्निंग। तो गाइज भाई आया है मिलने के लिए, नवाल शाही से आया है, काफी ज्यादा दूर है। इसके साथ एक दोस्त भी है, इसका दोस्त इधर देखो, दूर हाय बोलो। शर्मा रहे तुम क्या? तो गाइज ये फर्स्ट ब्लॉग है इसका, और तो इनका ब्लॉग देखिए। और अभी स्टार्टिंग किया है यूट्यूब पे वीडियो बनाना, तो सपोर्ट कीजिए और अच्छा अच्छा कंटेंट बनाइए, ब्लॉगिंग कीजिए, मेहनत कीजिए। ये भी वीडियो बनाना चाह रहा है यूट्यूब पे ब्लॉगिंग, तो कैमरा ज़्यादा हिल रहा है ना, क्वालिटी के तो गाइस इसको सपोर्ट कीजिए, इनका वीडियो देखिए और कंटिन्यू मेहनत करो, अच्छे अच्छे ब्लॉग बना के डालो कंटिन्यू। तो यही चैनल है इसका, तो भाई को सपोर्ट कीजिए जितना हो सके। फर्स्ट ब्लॉग है ना, फर्स्ट ब्लॉग मस्त इस तरह से ब्लॉग करो और अच्छा अच्छा जगह पे जाओ ब्लॉगिंग करने के लिए, मेहनत करो, कंटिन्यू करो, सब्सक्राइबर कमेंट होगा, भाई लोग भी जरूर सपोर्ट करेंगे। कुछ बोलो, सपोर्ट करिएगा। मेरे चैनल के नाम है फर्स्ट ब्लॉगिंग बॉय। हाल ही नया चैनल बनाए हो, इतना नॉलेज नहीं है हमको थी यूट्यूब चैनल के बारे में, तो सपोर्ट करिएगा। इस तरह नया न्यू कंटेंट अपलोड करता रहूँगा आप लोग के लिए। फर्स्ट टाइम है गाइस, नया नया चैनल अभी बनाया है, ओपन किया है और मेरे पास ही आ गया है, तो इसको हम थोड़ा बता रहे कैसे कैसे और क्या करना है। तो भाई को सपोर्ट करो, मेहनत करेगा ना। हाँ, मेहनत करेंगे। जल्दी नहीं रहो, बस मेहनत करो, जितना ज़्यादा मेहनत करेगा उतना जल्दी तुम्हारा सब्सक्राइब बढ़ेगा, अच्छा अच्छा वीडियो बना के डालो, ब्लॉगिंग करो, ठीक है। चलो बाय।